दोस्तों ये वाला जो हमारा सीलिंग फ़ैन है दोस्तों, इसको लकड़ी मारने से चलता है। जैसे कि दोस्तों ये छत में टांगा हुआ था, तो हम लोग किसी लकड़ी से हिलाते हैं, किसी लट से हिलाते हैं, तभी ये पंखा चलता है, और स्विच मारने से दोस्तों नहीं चलता है। तो इस प्रकार की दिक्कत अगर आपके घर में आती है और पंखे में आती है तो क्या करना है, उसको किस प्रकार से उस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊँगा कि आप भी बहुत ही आसानी से अपने घर पर ही अपने पंखे को ठीक कर सकते हैं। अगर इस टाइप के कोई प्रॉब्लम हो तो बने रहिए हमारी इस वीडियो में शुरू से अंत तक। मैं हूं इम्तियाज़, आप देख रहे हैं हिट ट्रीटमेंट मेंटेनेंस। आइए आज के वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों पंखे को सबसे पहले ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद क्या करेंगे, ये जो दो बेयरिंग है दोस्तों 6201 और 6202, ये दो बेयरिंग आपको नया ख़रीद लेना है, एक कैपेसिटर नया ख़रीद लेना है। इसमें आप दोस्तों 2.5 माइक्रोफैराड के कैपेसिटर लगा सकते हैं दोस्तों। उसके बाद इसमें क्या करेंगे कि ये वाले बेयरिंग को भी निकालेंगे और इस बेयरिंग को भी निकालेंगे। ये दोनों बेयरिंग को निकाल के नया बेयरिंग डाल देंगे इसमें 6201 और 6202। उसके बाद आपको दोस्तों स्टेटर चेक करना है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि हमारे स्टेटर में पूरा श्रिंक लग गया है, इसके वजह से भी हो सकता है प्रॉब्लम। और यहाँ पर इसका जो रोटर है दोस्तों, ये वाला स्टेटर है और ये वाला रोटर है, तो ये रोटर को भी आप देख लेंगे, इसमें भी श्रिंक लग गया है। इसको अच्छे प्रकार से साफ़ कर देंगे। इस प्रकार का सीरीज पेपर है, इससे इसको इस प्रकार के घिस के साफ़ कर देंगे पूरा दोस्तों। इसमें श्रिंक लग जाने के कारण से ही आपके पंखे प्रॉपर घूमते नहीं हैं, आपको हिलाने पड़ते हैं लकड़ी डंडे से। और दोनों बेयरिंग चेंज करेंगे। चलिए बेयरिंग किस प्रकार से निकालते हैं मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों। ये वाले बेयरिंग निकालने के लिए आपको इस टाइप के पुलर लेने होंगे। पहले ये वाला नट को टाइट कर देंगे बराबर करके। टाइट करने के बाद इसका जो ये कौलिया है इस प्रकार से इसमें रखेंगे, फिर इसको ऐसे दबाएंगे और ये वाला जो पत्ती है इसके अंदर में पूरा दबा के लगा देंगे। फिर ये वाला टाइट करेंगे, नीचे वाला नट टाइट करेंगे तो ये निकल जाएगा दोस्तों। देखिए ये बेयरिंग हमारा निकल चुका है यहाँ से। अब हम यहाँ पर नया बेयरिंग डाल देंगे। इस बेयरिंग को दोस्तों आप ठोक कर भी निकाल सकते हो और इस टाइप के पुलर से भी निकाल सकते हो। तो चलिए हम इसको निकाल के और नया बेयरिंग इसमें इंस्टॉल करते हैं दोस्तों। जब इसमें बेयरिंग लगाएंगे तो हल्का सा ग्रीस भी डाल देंगे। तो देखिए दोस्तों हमने इसमें दोनों नया बेयरिंग लगा दिया है। तो देखिए दोस्तों हमने यहाँ पर इसको पूरा अच्छे प्रकार से इस टाइप के जो सीरीज कागज़ होता है, इसको एमडी पेपर भी कहते हैं, इसको घस के और एकदम नया जैसा सफाई कर दिया है। उसी के साथ दोस्तों ये रोटर, ये हमारा रोटर भी पूरा एकदम जो इसमें कार्बन लगा हुआ था इसको हमने पूरा सफाई कर दिया है। और दोस्तों इसमें बेयरिंग फिट करने से पहले आपको एक चीज़ याद रखना होगा कि थोड़ा सा ग्रीस डाल देंगे और उससे पहले सफाई करेंगे, फिर बेयरिंग को इसमें डालेंगे। तो देखिए हमने अच्छे प्रकार से पंखे को साफ़ कर लिया है। अब हम इसमें फिट करने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों ये वाला हमारा रोटर इसके बाद रखना है बिल्कुल आपने जैसा खोला था। और यहाँ पर देखिए दोस्तों हमारा पेंट लगा हुआ है। तो आपके अगर इस टाइप के रोटर में पेंट लगे होंगे तो देख लेना कि पेंट वाला हिस्सा नीचे था कि ऊपर था। अगर नीचे रहेगा तो नीचे ही आपको लगाना है। वैसे सारे पंखे में नीचे ही रहता है। तो चलिए हम इसको नीचे की तरफ रख के और फिट कर देते हैं। इस टाइप से बैठा देते हैं दोस्तों। बैठाने के बाद ये जो हमारा पंखा है, जो स्टेटर है, इसको इसमें डालते हैं। थोड़ी सी चोट मारने पड़ेंगे, तो हम हल्का सा यहाँ पर चोट मार लेते हैं। तो देखिए दोस्तों ये जो हमारा है स्टेटर और रोटर दोनों एकदम बराबर है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रख लेना होगा और ध्यान में रख के इसको फिट करना होगा। तो देखिए हमने इसको पूरी अच्छे तरह से दोस्तों दोनों को बराबर रख के फिट किया है। अब इन तारों को सीधा कर लेंगे बिल्कुल। और इसका ऊपर का जो कवर है दोस्तों इस टाइप से डालकर और इसको फिट करेंगे। और यहाँ पर जो स्क्रू डालने वाले इसके सुराग होंगे दोस्तों, उसको भी हम लोग मिला लेंगे। जैसे कि हमारा यहाँ पर आप देख रहे हैं, तो ये मैच हो रहा है, तो हम इस प्रकार से रख के इसको टाइट कर देते हैं। जब ये टाइट करेंगे इसका स्क्रू तो बराबर टाइट करेंगे एकदम। ऐसा नहीं करना है कि एक को फुल टाइट कर दिए और दूसरे वाले को छोड़ दिए। तो आपको ऐसे भी नहीं करना है। इस प्रकार से दोस्तों दबा दबा के चारों तरफ से बराबर दबा लेंगे तो बेयरिंग में बैठ जाएगा। देखिए हमारा पंखा ये फ्री घूम रहा है। अगर दोस्तों नहीं बैठता है तो हल्के हल्के चोट मारेंगे, हल्के हल्के एकदम मारेंगे, छोटी कोई हथौड़ा से, ये नहीं तो इस टाइप के पिलास से।
तो देखिए हमारा ये पंखा पूरा अच्छे प्रकार से दोस्तों टाइट हो चुका है। आप देख रहे हैं पूरा एकदम घूम रहा है अच्छे प्रकार से। अब हम लोग इसमें कनेक्शन करते हैं और कैपेसिटर लगाते हैं। तो ये वाला कैपेसिटर लगा हुआ था तो हम इसको निकाल के इसमें नया कैपेसिटर लगाएंगे और ये वाले क्लिप को दोस्तों इस प्रकार से टाइट कर देंगे। जैसे आपने खोला था पंखे को बिल्कुल उसी प्रकार से टाइट कर देने हैं, कनेक्शन भी उसी प्रकार से करने हैं। तो यहाँ पर 3 पॉइंट होते हैं, तो बीच वाले पॉइंट में दोस्तों काली वाली तार को हम लोग लगा देते हैं कुछ इस प्रकार से, और ये जो लाल वाली है कैपेसिटर का दूसरा तार लाल वाली में जोड़ देंगे और उसको सबसे नीचे वाले पॉइंट में टाइट कर देंगे। और लाइन और न्यूट्रल का तार एक ऊपर में लाइन लगाएंगे, नीचे में न्यूट्रल लगाएंगे, या नीचे में न्यूट्रल लगाएंगे ऊपर में लाइन, इस प्रकार से आप कर सकते हैं। तो चलिए इसको सबसे नीचे हम लोग जोड़ देते हैं। तो देखिए दोस्तों ये हमारा हो गया। अब हम लोग इसको चला के देखते हैं कि क्या रिज़ल्ट आता है। आप देख रहे हैं दोस्तों हमारा पंखा चल रहा है और इसमें कोई भी आवाज़ नहीं है, एकदम प्रॉपर सही से चल रहा है दोस्तों। तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपने पंखे को घर पर ही सर्विस कर सकते हैं और इसके प्रॉब्लम को फाइंड आउट करके इसको दूर भी कर सकते हैं। आई होप कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को कर दीजिएगा एक लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल प्रेस करिएगा। मिलते हैं इसी के साथ एक और नई वीडियो में। इससे जुड़ा कोई डाउट है आपके मन में, आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं।